मुझे उस लड़की से एक ही गिला है, बताओ क्या। वो उस जगह फ्लिप करती है, वहाँ ना सामने वाले को फ़ायदा होता है ना उसको खुद फ़ायदा होता है। भाई तू वहाँ फ्लिप करना कि गेम का रुख ही बदल जाए, तो हम माने कि भाई क्या फ्लिपर है ऐ हवा में। राइट। गौरव और कुनिका जी के मैटर में भी उसने ऐसे टाइम पे फ्लिप किया था जब किसी का फ़ायदा नहीं था।